बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अल्लाह ताला की रहमत करम फजल और शुक्र के साथ आज के अपना व्लॉग करते हैं जी शुरू। सबसे पहले तो सुबह का टाइम है, सुबह के आई थिंक 9 बज चुके हैं और अभी मैं जस्ट सो के उठा हूँ। रात को काफ़ी लेट सो रहे हैं यार, काफ़ी दिनों से, और इस वजह से सुबह उठने में काफ़ी ज़्यादा ना मुश्किल हो रही है। कल का जो सारा दिन गया है ना, वो हमारा यकीन माने कि पबजी खेलने में गया। कल जुम्मे वाले दिन बहुत सारे दोस्तों को छुट्टी होती है काम से, कोई भी नहीं गया हुआ था। सभी कहते हैं आज पबजी हो जाए सारा दिन। सुबह 8 बजे से लगे हैं और रात आई थिंक 10 बजे तक हम लोगों ने खेली है। इतनी ज़्यादा पबजी खेल लिया। अगर आप उस पबजी की वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके वो भी देख सकते हैं। तो अभी का सीन ऐसा है जी, सुबह जब मैंने अपना ईमेल ऑन किया तो अंदर मुझे एक ईमेल आई हुई थी जो मैं देख के बहुत ज़्यादा खुश हुआ कि हमने पिछला कौन सा महीना गया, मई जून के महीने में 2000 व्यूज़ 20,000 व्यूज़ हमने गेन किए हैं। उसका लिंक उसकी ये स्क्रीनशॉट आप यहाँ पर देख सकते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगा ये देख के कि यार आप लोग इतना ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, इतना ज़्यादा प्यार दिखा रहे हैं। तो बस ये एक टेंशन है कि आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे यार। बहुत से लोग वीडियो देख के ही सिर्फ जा रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं कर रहे। तो जो लोग चैनल पर नए आते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके रखें इसी तरह की मज़ीद अच्छी और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। अभी सीन ऐसा है, पिछली वीडियो अभी अपलोड होने वाली है और अपलोडिंग नहीं हो रही। नेट का बहुत इशू आ रहा है, अपलोडिंग स्पीड आ ही नहीं रही है। डाउनलोडिंग थोड़ी सी आ रही है, अपलोडिंग स्पीड नहीं आ रही। तो अभी मेरा इरादा है अभी पहले थोड़ा सा नाश्ता वगैरह कर लेते हैं, उसके बाद चलेंगे जी बाहर कहीं खेतों वगैरह में चलते हैं। बैक साइड पे हमारे सारे खेत हैं, इधर चलते हैं, कहीं पे स्पीड आ जाएगी दैन उसको अपलोड करके जल्दी से आते हैं वापस। तो शुरू करते हैं जी आज का अपना व्लॉग। वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। और चैनल को सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करो। बस अभी थोड़ा सा नाश्ता वगैरह करते हैं, दैन निकलते हैं बाहर और वीडियो अपलोड करते हैं। और बाहर का सीन क्या है वो भी आप लोगों के साथ करेंगे जी शेयर। तो स्टार्ट करते हैं आज का अपना व्लॉग। अभी जी फ़िलहाल मैं बाहर वीडियो अपलोड करने के लिए मैं जा रहा हूँ साथ वाले गाँव में। वहाँ पर थोड़ा सा काम भी है, साथ मैंने सोचा वो काम भी कर आते हैं अपना। और आप जो अपनी बाइक, आपका पता, मैंने आपको लास्ट वाली वीडियो में बताया था कि मॉडिफिकेशन हुआ है इसका इंजन। तो अभी जी सीन ऐसा है कि उसको भी हमने हटवाना है, यानी कि इसके अंदर जो गैस सीट डलवाई गई थी ना उसको चेंज करवाना है। सिलेंडर भी चेंज करवाना है क्योंकि भाई साहब पेट्रोल हो गया है 210 रुपये लीटर। और 1 लीटर में तकरीबन ये करती है आई थिंक 20 से 25 भी नहीं करती। 1 लीटर में 20 किलोमीटर नहीं करती है, इससे भी कम करती है। क्योंकि आपको मैंने दिखाया था कि ये आग जो वो चिंगारियाँ निकलती हैं ना, वो ऐसे समझिए कि पेट्रोल होता है वही निकल रहा होता है। पेट्रोल वो पीती कम है, निकालती ज़्यादा है। इस वजह से आज आके इसकी भी मॉडिफिकेशन के बारे में भी चेक करवाना है। वो भी हो सकता है जी निकलवा दीजिए, फोकस नहीं हो रहा। और अभी ये चेक करें जी गाँव के सीन। पहले इन रोड के ऊपर इतनी बाइक्स घूमती होती थी, आजकल कोई नज़र नहीं आ रही है। भाई साहब 200 रुपये लीटर पेट्रोल है, साइकिल ले लें और उसको चलाएं ऐसे तरीके से। मैंने जब आई थिंक जब पेट्रोल मैंने आज 2 या 3 दिन पहले मैंने लगवा लिया था 500 का। तो अभी तो उतना ही बात काफ़ी है, ख़त्म तो नहीं होगा हमसे क्योंकि इतनी ज़्यादा अब मैं चलाता भी नहीं हूँ, कहीं जाना नहीं होता। जब भी जाता हूँ स्लो, अगर इसको स्लो लेके जाए ना मैक्सिमम 20 आई थिंक या 40 की स्पीड पे, फिर ठीक है, फिर ये पेट्रोल ज़्यादा नहीं खाएगी। अगर हम इसको देते हैं जी थोड़ी सी अप करते हैं, जब 80 100 120 से प्लस जाती है ना, तब ये तेल के जो है ना 6 खासे जो फटे हैं वो समझ रहे हैं ना उस बात को, सही कबाड़ा कर दिया। अभी थोड़ा सा हम इसको दे के थ्रोटल देते हैं। वो एक आगे ना एक स्पीड ब्रेकर आ रहा है, स्पीड ब्रेकर गुजार के इसके बाद आपको इसका चेक करवाता हूँ क्या सीन है सारा। और इसका पिकअप वगैरह भी, इसकी लॉन्च कंट्रोल, हर चीज़ कमाल है। मज़ा आता है चलाने में, लेकिन मज़े के साथ साथ सज़ा है। मज़ा ये है कंट्रोल। उड़ती है यार, जल्दी नहीं उड़ती है।
wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. I'm built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain